हे गाइस, टॉवेल चैनल का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया फिर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी इनेबल कर दीजिए। इससे ये होगा जो भी लेटेस्ट वीडियो में डालूंगा सबसे पहले आपको मिल पाएगी और आप इन वीडियो मजा ले पाएंगे। तो गाइस मैं आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग टॉय और गाइस ये है आप सभी का फेवरेट मिनी स्टंट कार, वो भी आरसी वाला। तो गाइस ये है आरसी वाला मिनी स्टंट कार और जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है फुल फंक्शन 360 डिग्री रोटेशन है इसके अंदर, हाई स्पीड, 10 साल से ऊपर के बच्चे के लिए जैसे कि यहाँ पे शार्प मेंशन किया गया है। और यहाँ पे हमारे पास है ब्लू वाला वेरिएंट और यहाँ देख लेते हैं यहाँ पे ग्रीन कलर का दिखाया गया है और पीछे दिए हैं कुछ इसके कलर्स। तो ये 4 कलर्स में आता है कि येलो, ग्रीन, रेड, ब्लू। तो हमारे पास जो है वो ब्लू वाला है और पीछे दिया है इसके बैटरी के बारे में कि इसमें 3AA सेल लगेगी गाड़ी के अंदर जो कि है चार्ज वाली। तो आप इसको चार्ज भी कर सकते हैं और साथ में आपको चार्जर की केबल भी मिलेगी। तो क्या साथ में बताया गया है रिमोट में आपको 2AA सेल डलेगी जो कि चार्ज नहीं होती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग। कीमत की बात करें, इसकी जो कीमत है गाइज वो है 380 रुपीज़। मैंने परचेज़ किया ऑफलाइन मार्केट से, आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। जैसे करेंगे हम ओपन यहाँ से और निकालेंगे अपनी कार को। तो गाइस ये बॉक्स कंटेंट मिलेगा आपको। इस बॉक्स के अंदर आपको मिलेगी एक गाड़ी और ये है इसका रिमोट कंट्रोल, ये है इसकी चार्जिंग केबल जैसे कि आप इसे चार्ज करेंगे और ये है इसकी चार्जेबल वाली बैटरी। तो जल्दी से डालते हैं इसके अंदर बैटरी और फिर करते हैं इसकी टेस्टिंग। तो गाइस डाल दी है मैंने इसके अंदर बैटरी, चलिए करते हैं इसकी टेस्टिंग। तो गाइस आई होप आपको वीडियो पसंद आया। प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसे ही यूजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू एंड बाय बाय।